दोस्तों महिंद्रा थार को काफी ज्यादा पावरफुल कार माना जाता है, लेकिन गाइस देखते हैं कि थार और स्कॉर्पियो में से कौन इस नदी को पार कर पाएगा। तो दोस्तों देखते हैं कि यहाँ पर कितने थार लवर हैं, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थार और स्कॉर्पियो नदी के उस पार होती हैं, लेकिन क्या ये नदी को पार करके इस पार आ पाएंगी? चलिए देखते हैं। गाइस आप देख सकते हैं कि नदी का बहाव काफी तेज होता है, लेकिन थार पर इसका कोई असर नहीं होता है। वो काफी अच्छी तरह से पानी के अंदर चल रही होती है और उसके पीछे पीछे स्कॉर्पियो भी आ रही होती है। तो गाइस अगर आप भी एक थार लवर हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में थार ओपी कमेंट कर दीजिए। गाइस थार के साथ साथ स्कॉर्पियो भी नदी को पार कर लेती